Good morning, my dear students. Today we are doing chapter 4 in English, King Shibi and the Two Birds. किंग का नेम है शिबी और दो बर्ड्स, ठीक है, उनके बारे में हम देखेंगे. दिस स्टोरी इज अबाउट द किंग लव फॉर एनिमल. किंग शिबी, हु इज फेमस फॉर हिज काइंडनेस, वॉज वंस टेस्टेड बाय अग्नि एंड इंद्रा. लेट्स रीड अबाउट हाउ दे टेस्टेड हिम. देखो, ये चैप्टर जो है ये किंग के बारे में है. किंग शिबी जो एनिमल से बहुत लव करता है, बहुत दयालु है, ठीक है. तो भगवान जी इनका टेस्ट कर रहे हैं. दो भगवान कर रहे हैं, एक अग्नि और इंद्र. अग्नि होते हैं जो फायर मतलब आग के देवता होते हैं, और इंद्र जो गॉड्स के देवता होते हैं. ओके, तो उन्होंने उसे कैसे टेस्ट किया हम ये देखेंगे. किंग शिबी वॉज फेमस ऑल ओवर द वर्ल्ड एंड इन द हेवन फॉर हिज काइंडनेस एंड गुड गवर्नेंस. अच्छा, किंग जो है, जो किंग शिबी हैं, वो पूरे वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा फेमस हैं, और अपनी जो गवर्नमेंट्स जो है, जो चलाते हैं, ठीक है, रूल करते हैं, तो वो क्या है, इनका बहुत अच्छा है, दयालु है वो बहुत ज़्यादा. ही मेड श्योर दैट एवरी बीइंग इन हिज किंगडम गॉट जस्टिस एंड लिव्ड इन अ पीस. अब वो चाहते हैं कि उनके प्रजा जो है, किंगडम जो है, वो एकदम शांति से जिए और खुश रहे. One day Shibi saw in his garden a wound pigeon flapping its wing in a desperate effort to fly. The king lifted the bird from the ground and wrapped in his shawl to comfort it. एक दिन अपने गार्डन में शिबी ने देखा कि एक पिजन है, उसे बहुत ज़्यादा लगी हुई है और वो अपने पंख फड़फड़ा रहा है. बहुत ईगरली वो उड़ना चाहता है बट उड़ नहीं पा रहा है. तो उसने क्या किया, उसे सही करने के लिए अपने शॉल में उसे ओढ़ दिया. द नेक्स्ट मोमेंट he saw a fierce falcon landing on the parapet. Shibi at once realized how the pigeon was wounded and why it is looked so frightened. अच्छा, अब इसके पीछे रीज़न क्या था कि जो पिजन है, जो कबूतर है, वो बहुत ज़्यादा डरा हुआ है. उसके पीछे रीज़न था ये फैल्कन, जो भांज होता है वो, ठीक है. वो क्या होता है, एक कार्निवोरस एनिमल है, तो वो दूसरे एनिमल्स को खाता है, तो इसलिए वो वहाँ आ गया. द फैल्कन स्पोक in a human voice, "O king, you are known as a king ruler living for the well-being of your subjects, but today you are being cruel to me. I saw you guarding that a pigeon which was my prey. Why do you snatch my food from me?" देखो, फैल्कन ने कहा ह्यूमन वॉइस में, मतलब बात करते हुए बोला कि ओ किंग, तुम तो बहुत ज़्यादा मतलब मैंने तो ये सुना था तुम बहुत दयालु हो, लेकिन तुम ऐसे तो बिल्कुल भी नहीं हो. तुम तो बहुत ज़्यादा क्रूअल टाइप के नेचर के हो, ठीक है. तुम तो मेरा खाना मुझसे छीन रहे हो, तुमने मेरा शिकार मुझसे छीन लिया है. शिबी रिप्लाइड, ओ किंग ऑफ बर्ड्स दिस. अच्छा, ये कौन है, जो फैल्कन होता है, भांज होता है, वो किंग ऑफ बर्ड्स होता है, ठीक है. तो दिस पुअर पिजन इज हर्ट एंड टायर्ड. इट केम टू माई रेफ्यूजी ट्रस्टिंग एंड आई वुड सेव इट्स लाइफ जस्ट एज यू डू नॉट वॉन्ट टू डाई ऑफ हंगर. दिस लिटिल बर्ड डज नॉट वॉन्ट टू बी ईटन बाय अ प्रेडेटर. देखो, अब शिबी ने क्या बोला कि ओ बर्ड्स के किंग, ये पुअर पिजन बहुत ज़्यादा हर्ट है, टायर्ड है, और तुम उसे खाना चाहते हो. जैसे तुम भूख के कारण किसी की भूख के कारण मरना नहीं चाहते, वैसे ये भी नहीं मरना चाहता है, ठीक है. और मैं नहीं चाहता कि कोई प्रेडेटर इसे खा जाए. प्लीज़ टेल मी इन रिटर्न फॉर दिस पिजन्स लाइफ व्हाट अदर्स फूड आई कैन ऑफर यू. अब बोले कि तुम इस पिजन के अलावा मुझसे कुछ भी मांग लो, अपना खाना, मैं तुम्हें वो दे दूंगा. द फैल्कन सेड, फूड इज़ द फर्स्ट चॉइस ऑफ एवरी लिविंग थिंग. क्या बोला फैल्कन ने कि फूड, जो हम जीते हैं, किसके लिए जीते हैं, खाने के लिए जीते हैं. तो बोले ये हमारी फर्स्ट चॉइस है, खाना. विदाउट फूड वी ऑल डाई. बिना खाने के हम सब क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे. इफ़ आई डाई माई चिल्ड्रन हैव सच हैज विल नॉट सर्वाइव आइदर. अब अगर मैं मर जाऊंगा तो मेरे बच्चों को कौन संभालेगा, ठीक है, वो भी मर जाएंगे, वो भी सर्वाइव नहीं कर पाएंगे. प्लीज़ डिसाइड इफ़ इट्स राइट टू सेव वन एट अ कॉस्ट ऑफ मैनी लाइफ. अच्छा, अभी देखा है कि अच्छा तुम डिसाइड कर लो कि अब तुम्हें वो करना है या तुम्हें बहुत सारों की लाइफ बचानी है, तुम्हें पिजन को बचाना है या बहुत सारी लाइफ बचानी है. टू प्रोटेक्ट दिस पिजन यू आर लेटिंग माई होल फैमिली डाई. अगर तुमने इसे बचाया तो इससे मेरी पूरी फैमिली की जान खतरे में
आ सकती है। इज दिस जस्टिस, क्या ये सही है? दिस क्वेश्चन फ्रॉम द फैल्कन पुट शिबी इन द डिलेमा। क्या हुआ कि ये क्वेश्चन, तो ये बात सच है, ये तो बहुत सही बात है कि अगर मैंने पिजन को बचाया तो इनकी फैमिली चली जाएगी। तो इस क्या हो गया, बहुत सारी प्रॉब्लम में फंस गया, बहुत कन्फ्यूजन में शिबी आ गए। He thought for a family and said it is the one supreme duty to protect someone in danger. अब उन्होंने सोचा कि ये तो हम पहली ड्यूटी है कि हम किसी को डेंजर से बचाएं। The king cannot get away from his duties even everyone else does. If everyone else does, I can give you my whole kingdom if you promise not to harm this pigeon. अब उन्होंने क्या बोला कि नहीं, मेरा बचाने का एक धर्म है, ठीक है, ये मेरी ड्यूटी है कि मुझे किसी की लाइफ बचानी है, चाहे दूसरा कोई बचाए नहीं बचाए। तो तुम्हें अगर इस पिजन के अलावा जो चाहिए मेरी किंगडम में से तुम सब ले लेना, ठीक है। दिस इज़ नो सॉल्यूशन टू माई प्रॉब्लम, परसिस्टेड द argumentative falcon. I am a carnivorous bird. To give me food you will anyway have to kill another creature. अब देखो उन्होंने क्या बोला फैल्कन ने कि कोई सोल्यूशन नहीं है, ठीक है, मैं एक कार्निवोरस एनिमल हूँ, मुझे ये एनिमल नहीं तो मुझे दूसरा एनिमल दे दो, ठीक है, क्योंकि मुझे मारना तो पड़ेगा। डज इट देन मेक एनी डिफरेंस, क्या इसमें कुछ डिफरेंस होगा चाहे मैं इसको मारूँ या किसी और को मारूँ? कंसिडर दिस सॉल्यूशन, प्लीज़ गिव मी सम फ्लैश फ्रॉम योर बॉडी इक्वल टू द वेट ऑफ दिस पिजन। अब क्या बोला कि तुम अपनी बॉडी में से मुझे फ्लैश दे दो, क्योंकि कार्निवोरस एनिमल तो क्या होता है, दूसरों के बॉडी का फ्लैश ही ईट करते हैं, ठीक है। तो बोलते हैं ठीक है, अगर तुम मुझे किसी और को मारने नहीं दे रहे हो, पिजन को मारने नहीं दे रहे हो, तो तुम अपनी बॉडी का पार्ट मुझे पिजन के बराबर, मतलब दोनों का वेट क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, तो मुझे वो दे दो, ठीक है। तो अभी हम यहाँ तक की रीड कर रहे हैं, इसमें आप देख, यहाँ तक पढ़ना, इसे समझना कि कैसे अपना वो वर्क कर रहा है, जो शिबी है वो अपना कितना फ्लैश देता है, किसके बराबर, पिजन के बराबर, ठीक है, अपनी बॉडी का कितना पार्ट वो उसे दे रहा है। सो ये अपन अभी यहाँ तक ही पढ़ रहे हैं, आप इसे यहाँ तक पढ़िएगा। थैंक यू।